दोस्तों आज मेरे पास आया है पल्सर 220 और इसका गाड़ी में जो है इंजन से साउंड आ रहा है सेल्फ मारने पे। तो देखिए दोस्तों, आप किस तरह, अगर आपका भी गाड़ी में अगर इस प्रकार का साउंड आता है तो आप किस तरीके से इसको बना सकते हैं। तो आइए आपको बताते हैं डिटेल में। सबसे पहले आप इसका साउंड सुन लीजिए। दोस्तों आप सुन रहे हैं साउंड बहुत ही गंदा आ रहा है। तो इसका जो है सबसे पहले हम इसका मैग्नेट खोल के देखते हैं। तो इसका वन वे बेरिंग पे हमको डाउट है, तो सबसे पहले इसका मैग्नेट खोलेंगे, उसके बाद इसका वन वे बेरिंग चेक करेंगे। उसके बाद हम आपको बताते हैं कि इसमें क्या करना है। आप भी ठीक करके देता हूँ, अभी मालूम पड़ा मेरे को प्रॉब्लम क्या है। आप इसका वन वे जो है पूरा ख़त्म है। देखिए इसका सभी गोटी बाहर आ चुका है, स्प्रिंग सब जो है इसका टूट चुका है। दिखाते हैं आपको, 1 मिनट रुके। ये देखिए इसका स्प्रिंग वगैरह सब टूट चुका है। तो हमको इसका वन वे जो है नया लगाना पड़ेगा। ये देखिए सभी स्प्रिंग टूट चुका है। तो चलिए इसका स्प्रिंग, इसका जो वन वे है पूरा सेट लेके आते हैं। तो दोस्तों इसका मैंने वन वे बेरिंग का सेट मंगा लिया है और इसका प्रिंट है इसमें आपको 640 रुपये। तो दोस्तों अब इसमें हम इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद देखिए इसका साउंड कैसा होता है। दोस्तों इसमें हमने मैग्नेट में फिटिंग कर दिया है और इसको हम इंजन में फिटिंग करेंगे। तो देखिए किस तरीके से फिटिंग होता है। तो दोस्तों ये फिटिंग हो चुका है। तो चलिए दोस्तों गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करते हैं।
बन चुका है दोस्तों सेट। इसी प्रकार का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।